एक बिल्ली का बच्चा अपने माँ पापा के साथ जहाज में सफ़र कर रहा था। फिर अचानक समुंदर में बहुत भयानक तूफान आया और वो बिल्ली का बच्चा पानी में गिरकर बह गया और रेत पर हल्का अपना पैरों का निशान छोड़ते हुए वो आगे बढ़ा। फिर उसे एक केले का पेड़ दिखा। वहाँ से वो केला तोड़कर खाया और गया था। फिर अचानक वहाँ पर एक भयंकर राक्षस आ गया और उसे देखकर वो बिल्ली का बच्चा बहुत तेजी से भागने लगा। भागते भागते वो जंगल के अंदर आ गया और एक खाई के किनारे पर वो आ जाता है और खाई से वो गिर लटक जाता है। फिर उसे वो राक्षस वहाँ से धक्का देता है और फिर अचानक से अलार्म बजता है और वो बच्चा सपना देख रहा होता है। डर के मारे अपने माँ के गले